नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube चैनल आर्यन कुंडू डेयरी फार्म पर आप सभी भाइयों का स्वागत है। और आज भाई जी अब ये तीसरे टाइम की मिल्किंग स्टार्ट करेंगे। बस टाइम हो गया है तो चलो भाई जी करते हैं मिल्किंग स्टार्ट तीसरे टाइम की। बच्चे छोड़ दिए भाई। हेलो, बिल्कुल बढ़िया भाई जी। एक 15 मिनट में कॉल करिए, वो वीडियो बनाने ला रहे मैशिया की मिल्किंग की। तो एक बार टाइम और दिखा दिया भैया ने। गूगल प्लीज डेट एंड टाइम। It is 5:19 p.m. the 5th of October 2021. ये देख लो भाई जी 5:19 होंगे। बस ये थोड़ा बैठो। खाली बाल्टी तो खानी है भाई, मुद्दी कर कर दो उसके या बाल्टी दे देते इसने, और या वो बाल्टी उसके नीचे ले लो। वो बाल्टी उसने दे दिया भाई। वो बड़ी बाल्टी उसने दे दे। हाँ ये बेटा 1 किलो काट ले इस बाल्टी में तरी मत। खाली बाल्टी तो इसने भाई खिंडा दे पानी ने, खाली बाल्टी दिखा दे भाई शिवा, बिल्कुल खाली कर दे, मुद्दी कर दे। 1 ग्राम दूध पड़े इसने भी जान दे इससे, ठीक है। हाँ कर दे, इसने भी मुद्दी कर दे बेटा बाल्टी ने। इसमें ड्राम 1 आधा टुप्पा दूध पिला दे इसमें। हाँ मुन्ना बैठ जाना है परली साइड में। हाँ बिल्कुल खाली बाल्टी है भाई। बड़ा आराम तो खोले आता निकालो भाई। उड़ा बीच में खड़ा हो जाए बेटा, जाकर मैसिया का ना खड़ी है, रहने दे, दूर हो जाए, रहने दे, कोई जरूरत नहीं। आज ये फर्स्ट टाइमर जो हटी की मिल्किंग भाई तकदीर भाई कर रहा है, अपना भतीजा। काफ़ी समय बाद वीडियो में दिखाई दिया होगा। तकदीर है वो मुँह तो कर ले। अरे सारे भैया ने राम राम तो बोल दे कम तक। वो अपना शिवा ला रहा है, उसके 2 आदमी उसका दूध निकालने लग रहे हैं भाई आज। राहुल और शिवा उसका दूध निकाल रहे हैं आज। ना मैं इसने स्ट्रेस मना आने दो, आराम तक काटे जाओ।
ये भाजी लास्ट मिल्किंग चलाओगे, सुबह ना थोड़ा जल्दी मेरे को बाहर जाना पड़ेगा, इसलिए 3 टाइम ही करवा देते हैं। कल शाम को खाली करवा दी, सुबह करवा दी और अभी। वो बड़े वाली जोटी है तो थोड़ा हिट में आई हुई है। नहीं तो 22-23 किलो की उम्मीद लगाई थी उसने। रुक जा। थोड़े झटके कम मार सिवा, थोड़ा हाथ ने डाट के काट ऊपर ने। थोड़ा थोड़ा ना कम खेच सिवा। बहुत ठंडी भैंस है भाजी, जोटी उससे ठंडी है, भैंस उससे ठंडी है, बिल्कुल शांत स्वभाव। बस ये एक जगह निकाल लो भाई, आराम से झाड़ लो। आराम से झाड़ ले, आराम से। आराम से झाड़ ले वो सब आराम से। एक हाथ तो झाड़ ले, इतने थोड़ा नहीं खच्चा है नीचे। हाँ नू हाथ ने डाट के। याड़े याड़े धरते भाई, याड़े याड़े नीचे ना तारी ऊपर धरिए। झाड़े दा तू झाड़ ले अपनी आराम से। हाँ खाली बल्टी दिखा दी भाई। हाँ हाँ बिल्कुल दिख गई। झाड़ ले आराम से।
उठ ले तू तना उठना था गोडे दुख लगे आड़े धर दे उड़े उड़े उस तक ना लेगा ये दूध ना अरे आड़े धर दे उड़े अंदर मड़ा इस बाल्टी के सारा ये आड़े धर दे बस नीचे धर दे नीचे ये आड़े बस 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 बाल्टी ना उन्हें तैयार कर आधी किलो ला ये बार रुक जा ये बात बाल्टी हुई है हाँ ಹೇಗೆಲ್ಲ ಬಡದು ಹೇಗೆ ನಮ್ಮ लो भाई ये लगभग कंप्लीट हो गई है मिल्किंग चलो भाई ले भाई रुक जाएगा आगे रखिए ले भाई 18 बाल्टी में एक मिनट आगे याड़े धर ले हाँ याड़े धर ले याड़े आगे न कर बाल्टी ने और आगे न कर ले एक मिनट जीरो है वो भाई वो बट्टा देना है वो तकदीर है तेरे पाया हम कर बाल्टिया ना नज़दीक आ जाए कैमरा हाँ इसने ना सरका बस अटो याद दर अरे वो आधी किलो बट्टा दर के दिखाइए भाई ये देख लो भाई पूरा 500 ग्राम का ठीक है उतार ले बल्टी दर भाई जीरो कर दे 1340 ग्राम जीरो कर दी ठीक है गाल पहले अपनी फर्स्ट टाइमर जोटी का दूध है भाई ओह पूछे गिर लो बढ़िया थी हाँ बल्टी ना करना कर भाई एक बार बस
ये 8 किलो 320 ग्राम। ठीक है भाई तार उसने इधर ले, जीरो काट दे। हाँ जीरो हो गई, चल डाल। टाइम के लिए 1.5 किलो में कट रही है ना, 23-23 किलो करना था डोके में। ये देख लो भाई, 22 किलो 23 किलो का 9 किलो 640 ग्राम भाई। जोटी में 22-23 किलो दूध तैयार आ। जब इसकी लाइव मिल्किंग चालू करी थी, लेकिन भैंस डोके में आ गई। डोके में आने की वजह गुड़ की और सरसों के तेल किया ना, दोनों जोटियाँ दियावटी दे दी पका के, उसके कारण आ गई। एक बार तक दी रे, एक बार ना जोटिया दांत और कंफर्म करवा भाई। ठीक है भाई, का अब रह गया भाई लास्ट मिल्किंग है। और अब इनके इसके दांत भी दिखा देता हूँ भाई। बच्चा ने दूध दे दे रहे, बराबर में डाल लिया, बराबर में डाल लिया हाथ। ये देख लो भाई, 4 दांत है। ठीक है, 4 दांत जोटी है भाई जी। दो जोटियाँ ही हैं भाई। चलो भाई जी, ठीक है।